सो यो हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो तुम लोग। स्वागत है तुम्हारा मेरे यूट्यूब चैनल पे। और गाइस आज हम लोग अभी जा रहे हैं, 8 बज रहा है, अभी हम लोग जा रहे हैं बजाज के वर्कशॉप। जो पिछले वीडियो में मैंने तुम लोग को इशू एड्रेस किया था कि भाई जो टेपेट वगैरह का साउंड आ रहा था, इंजन से आवाज़ आ रहा था, तो आज हम लोग वही दिखवाने जा रहे हैं। तो अभी फटाफट से भागते हैं बाइक पे। 8 बज रहा है, नंबर लगवाना है। देखो हम फटाफट से पूरा रेडी हो चुके हैं भाई, सुबह सुबह नहा धो के बढ़िया से। तो अभी बस फटाक से जा रहे हैं मोटर ब्लॉगिंग सेटअप पे और निकलते हैं। तो यो हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो तुम लोग। अब अपन आ गए हैं अपने मोटर ब्लॉग पे, अपनी बाइक्स पे। चलो भाई फटाक से अभी चल रहे हैं बजाज के वर्कशॉप। तो 8:30 हो गया है। फ्यूल अभी मैंने जानकर नहीं भरवाया कि अभी टंकी वंकी खुलवानी पड़ सकती है, इस वजह से। बाप रे, 2 फॉर्च्यूनर जी आ रही है लाइन से। कौन से नेता है। आई होप यार तुम लोग मोटर ब्लॉग एंजॉय करते होगे, तुम लोग को मज़ा आता होगा मेरा मोटर ब्लॉग। और फटाफट से दूसरे चैनल को भी भाई सब्सक्राइब करो। नए वाले चैनल को भी प्यार दिखाओ, पुराने वालों को तुम लोगों ने अच्छा प्यार दिखाया है। ठीक है, चलो ऑटो बाबू निकल जाओ, तुम भी निकल जाओ यार, फिर लगाऊँ मैं। नहीं तो भैया टुक टुक का सोच रहा हूँ यार कि सिटी राइड के लिए भी ना एल्बो गार्ड और नी गार्ड ले लूँ, कि नॉर्मल ऐसे लगा के घूम सकें करते हुए। क्योंकि फिर यार वो हो नहीं पाता है, मतलब पूरा राइडिंग गियर जैकेट पहनो, ये सब करो, बहुत दिक्कत हो जाती है करने में इतना। चलो पटाख के घूमा जाए ऐसे। वैसे मैं उल्टी लेन में आ गया हूँ। मैं बाकी में तो भले बोलता हूँ उल्टी लेन में नहीं चलना चाहिए, मैं आज खुद ही उल्टी लेन में आ गया। तो चलो मैं वाइट डट्टी पे चल रहा हूँ, वाइट लाइन के उधर नहीं जा रहा मैं। लेकिन यार इन लोग मत करना, मैंने गलत किया है, आ गया झटके में। वीडियो बनाते बनाते करना नहीं चाहिए था मुझे। लेन रूल को हमेशा फॉलो करना चाहिए भाई। चलो आ गया अपना फटाक से बजाज का वर्कशॉप, चलते हैं गाइस बढ़िया से। अरे पुलिस कलम पे तभी खड़े हुए हम। चलो या नंबर लगवा लेते हैं आज। अभी तो बंद है, अभी आएंगे 9 बजे तक, या फिर अभी थोड़ी देर में आ जाएंगे 10-15 मिनट में, फिर लगवाते हैं। तो तार लगा है, वो लाइट लगा होगा ना। लाइट दीजिए, हम लगा निकाल देंगे तो हम कनेक्शन नहीं कर पाएंगे, पहले बता दे रहे हैं। निकाल दीजिए, करा देंगे दूसरे हम काम नहीं करते हैं। निकाल दीजिए, ज़रूरत है तो निकालना ही पड़ेगा ना। या अगर थोड़ा खींच खाच के हो जाए तो देख लीजिए। जब बाहर निकालेंगे तभी होगा। हटा दीजिए, फिर क्या करेंगे। गिरेगा तो नहीं जाएगा। निकाल दीजिए, लाइट निकाल दीजिए। तो फुट के इसको बाहर डालिए। तो देखो गाइस, आज गाड़ी पूरी खुली गई फाइनली। चाह रहा था ना खुले, कोई दिक्कत ना हो, लेकिन अब टेपेट का नौटंकी है तो क्या ही करें, खुलना पड़ेगा ही। तो आज अपनी N150 पूरी खुल चुकी है। वो भी कौन सा डलवाएगा आप? ये इंजन ऑयल, हाँ, ये मोटूल का। वारंटी में दिक्कत आएगी आपकी। अच्छा, हम तो पूछे थे तो बोला कि ये डाल दीजिए, अच्छा है तो क्या डालेंगे पीछे, वो पीछे कि नहीं? ये टेपेट है। कौन सा टेपेट है? ये अच्छा, तो इसी को एडजस्ट करेंगे तो आवाज़ जो ख़त्म हाँ, होती है। आवाज़ चलेगी। और चेन कन्वेंशनर क्या होता है भैया इसमें? चेन कन्वेंशनर चेन रजिस्टर बोलते हैं, ये होता है।
चैन एडजस्टर होता है। तो यहाँ से भी आवाज़ कभी कभी हो जाती है। जब ये खराब रहेगा तब होगा ना, जब ये खराब रहेगा तब होता है। और फिर चैन फट जाती है, ज़्यादा आवाज़ करना होती है, हमको चैन बदलना पड़ता है। अच्छा, चैन देखो गाइस ये दोनों टेपेड है, भैया ने बताया। और अभी तो फिर भी चेकिंग ही चल रही है, देखते हैं क्या इश्यूज़ आ रहे हैं, क्या गड़बड़ी आ रही है तो मालूम पड़ेगा। बाकी तो इन्होंने बोला भाई मोटर को इंजन ऑयल डाले हो तो वारंटी में दिक्कत आ जाएगी, तो आगे से ध्यान रखूँगा मैं इस चीज़ का, वारंटी क्लेम करवाते टाइम। हो गया सेट? ऐसे भी हम सेटिंग करेंगे, अभी तो टॉप पे मिलाएंगे, जब से टॉप पे नहीं मिलाएंगे तब से कहाँ सेटिंग होगा। स्टेशन को टॉप पे तो होना चाहिए। गरम भरने बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। वो नॉर्मल भी आवाज़ कर रहा था, गर्म पे तो फिर भी समझ में आता है। थोड़ा सा बगल में जा। आया हमारा करवा देखा दीपक जी ना। सामने था, सामने ज़्यादा इधर से अच्छा दिख रहा है। ये डन हो गया भैया। तो दोस्तों टेपेड का तो भैया ने सॉल्व कर दिया, टाइट कर दिया बढ़िया से। लूज़ किए भैया, टाइट किए हैं? टाइट किए हैं। तो गाइस टाइट होगा तो आवाज़ ख़त्म होगी, लूज़ होगा तो आवाज़ ज़्यादा हो जाएगी। ठीक है, 0.8 रहेगा आगे का, 0.5। अच्छा तो आप लोग भी याद रखना, 0.8 रहेगा आगे वाले का, 0.10 रहेगा पीछे वाले का। ये भैया ने बता दिया है, आप लोग भी ध्यान रखना इस वीडियो के माध्यम से। कहीं भी अगर आप लोग कराओ तो ये चीज़ ज़रूर याद रखना। तो ये देखो इसका ही सेट कराने की कोशिश कर रहे हैं, हो जाए तो ठीक है।
तो गाइस देखो गाड़ी हो रही पैक हमारी। और ये लाइट का तार निकालना पड़ गया। अभी लाइट का तार दोबारा से मुझे करवाना पड़ेगा। तार नोचना पड़ा क्योंकि टंकी निकालनी थी इस वजह से। चलो देखते हैं आगे लाइट कैसे लगती है। जुड़ गया तो ठीक है, नहीं तो पूरा हटा ही दूंगा उसको, फिर होटल में करेंगे उसका कहानी। फिर देखो दोस्तों, मैं सब कुछ करवा के ले आया। पहले तो तुम लोग यही नोटिस कर लो, देखो ये इसको सेट करा लिया। अगर तुम लोग देखे होगे वीडियो में ध्यान से, तो ये चीज़ ऐसे थोड़ा सटा हुआ था, चिपका ही हुआ था, और ये पता नहीं कैसे उड़ गया था। तो डेंटिंग पेंटिंग में ही ये चीज़ करवा के, तू पूछा बेटे, ये चीज़ हमने इसको वैसे चिपका ली, तब ये ऐसे अच्छा लग रहा है देखने में, जो कि होना चाहिए। मतलब ऐसे जब नई गाड़ी ली थी तो ऐसे ही था। अब शायद गाड़ी का कभी गिरी पड़ी होगी तो उससे उड़ गया होगा, लेकिन अब ठीक लग रहा है। इसको डेंटिंग पेंटिंग करा के सही हो गया। बस यही है, ठोका ठकाई में हल्का फुल्का देखो ये सब स्क्रैच लगा देते हैं। ये भी जब चेंज कराया तो देखो यहाँ पे हल्का स्क्रैच लग गया, तो इस चीज़ से थोड़ा सा दुख हो जाता है बस। और क्या है, बाकी तो देखो फ्यूल लिड भी चेंज हुआ, वो सही हो गया। हैंडल थोड़ा सा मैंने फिर से एडजस्ट कराया अपने हिसाब से। और चलो अभी मेन चीज़ इंजन पे आ जाते हैं। बाकी तो इसका देखो टेपेट वगैरह का तुम लोगों ने देख ही लिया वीडियो, वो सब क्लियर किया ही है मैंने। और ये थोड़ा सा यार बड़ा अटपटा सा हो गया। अब देखो तार लटके ही हुए हैं, वो अंदर घुस नहीं रहे। ऐसा क्या बताऊँ मैं, सही से सेट ही नहीं हो पाया तार करके कि अच्छे से तार सेट हो जाए तो बढ़िया लगे। देखो चलो वो लटके रहेगा, अब इतना क्या ही बोलूँ। पहले मैं अच्छे से एकदम सेट किया था, लेकिन टंकी निकालने का चक्कर में ये हो गया। चलो अब तुम लोग को मैं साउंड सुना देता हूँ एक बार ऑन करके कोल्ड स्टार्ट पे ही, कैसा है। अभी तुम नोटिस करो इसकी जो आवाज़ है फ्यूल पंप की भी, वो भी काफ़ी कम हो गई है करके। ये सब सारी लाइटिंग के तार मेरे बताओ ऐसे खोलने में सब हिल बिगड़ गए। जो सेट किया था मैंने अच्छे से, सब निकल गया करके। चलो कोई बात नहीं, अब ऑन कर रहे हैं। अब तुम लोग आवाज़ ध्यान दो गाड़ी की कैसी आती है आवाज़, देखो आवाज़ पे ध्यान दो तुम लोग, देख रहे हो कम हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है। आरपीएम, इसका आरपीएम ऐसे फ्लक्चुएट कर रहा है बिल्कुल ठीक है, जैसे स्टार्टिंग में करता था। इस चीज़ में कोई चेंजेस नहीं आए। ये तो सीधा करूँ, थंब बस इसका बढ़ गया है, पिकअप थोड़ा सा इम्प्रूव हुआ है, थंब भी इंक्रीज़ हुआ है, अच्छा थंब दे रहा है बूस्ट करने पे। लेकिन ये देखो अगर हल्का से मैं रेस्ट दूँ, पहले थोड़ा कम हुआ है लेकिन गया नहीं है। ये टेपेड वाला आवाज़ किर अभी बचा है, जा नहीं पाया पूरा। और बजाज के सर्विस सेंटर वाले कह रहे हैं कि भैया वो बजाज के इंजन में होता ही है ऐसा झंझनाता वाला इंजन, तो वही है झंझना रहा इंजन, क्या ही बोल सकते हैं। पहले से कम है, हल्का हल्का हो रहा है। और वो आवाज़ किर मुझे भी इस साइड से आ रही है, यहाँ से देखो, इस साइड से, यहाँ की जगह